नमस्ते फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर ब्रिजेश आज आपको जानकारी दूंगा ड्राई कफ़ के लिए एक बहुत ही अच्छी कारगर होम्योपैथिक मेडिसिन की। ड्राई कफ़ यानी कि सूखी खांसी। तो फ्रेंड्स, पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आपको नए इन्फॉर्मेशनल वीडियोस मिलते रहेंगे। तो अब जानकारी को आगे बढ़ाते हैं। ड्राई कफ़ यानी कि सूखी खांसी ठंडियों के मौसम में, कोल्ड वेदर में बढ़ती रहती है और ये समस्या छोटे बच्चों से लेकर ज़्यादा एज के बड़े लोगों में भी पाई जाती है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन आती है बेलाडोना 200, जिसका एक डोज लेने से ये समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है। तो आशा करता हूँ आपने जानकारी से लाभ लिया होगा। फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्ते।